हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ न्यूज। आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको 1 साल से 5 साल तक के बच्चों के लिए दवा बताने जा रहा हूँ। किसके लिए? सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार के लिए। तो कृपया आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये क्या है प्रोडक्ट। तो ये प्रोडक्ट आप देख सकते हैं विकोरिल सिरप ओरल सस्पेंशन। ये सिरप है जिसकी कंपोजिशन आप देख सकते हैं पैरासीटामॉल, फेनाइलफिराइन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनरामाइन मेल्टेड ओरल सस्पेंशन। किस मात्रा में मिली हुई है ये आप देख सकते हैं। पैरासीटामॉल 125 mg, फेनाइलफिराइन हाइड्रोक्लोराइड आपका 5 mg और क्लोरोफेनरामिन मेल्टेड आपका 1 mg। इस मात्रा में इस कंपोजिशन मिला हुआ है। ये एलेम्बिक कंपनी के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है जो कि पेटेंट मेडिसिन है और इस मेडिसिन को बड़े बड़े डॉक्टर प्रेफर भी करते हैं और लिखते भी हैं। ये आपका मोनोसेट 450 सिरप है जो कि सिफोडॉक्सिम ओरल सस्पेंशन है। इसमें 50 mg की मात्रा में मिलाई गई मेडिसिन है। इस मेडिसिन को बनाने के लिए फ्रेंड्स इसमें वाटर दिया गया है और जो वाटर पूरे सिरप में मिलाना है आपको, ये वाटर पूरा इसमें मिलाना है। मिलाने के बाद इसको सेक करना है। सेक करके फिर उसके बाद इसको यूज करना है। तो फ्रेंड्स, कैसे यूज करना है आइए जानते हैं, या इसके पहले यूजेस जान लेते हैं क्या यूजेस हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि ये एंटीबायोटिक है। ये एंटीबायोटिक आपका जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को तुरंत ठीक करने के लिए काम करता है। और ये विकोरिल सिरप जो है ये सर्दी, खांसी, बुखार और जुकाम से संबंधित प्रॉब्लम जो बच्चों को होती है, जैसे उनको निमोनिया की शिकायत होती है और उनके नाक चूते रहते हैं और सर्दी उनको होती है, सांस लेने में उनको प्रॉब्लम होती है, उस समय आप इस सिरप का और इस एंटीबायोटिक सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए इसके कैसे यूजेस हैं, इसके क्या मतलब कैसे डोजेज हैं जान लेते हैं। तो ये विकोरिल सिरप जो 1 साल प्लस बच्चे हैं उनको 3.5 ml इस ऊपर कैप लगा हुआ है। इस कैप से आप देख सकते हैं 3.5 ml जो यहाँ पे 2.5 ml है, इससे ऊपर थोड़ा सा सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आपको देना चाहिए। और जो 2 साल के ऊपर हैं उन्हें 5 ml 3 बार देना चाहिए इस सिरप को। और ये एंटीबायोटिक जो 1 साल के हैं या 1.5 साल के हैं उन्हें 4 ml सुबह शाम, और जो 2 साल के ऊपर हैं उन्हें 5 ml सुबह शाम देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे बॉडी में लाल लाल चकत्तों का पड़ना और सर्दी से संबंधित न हो के कोई और प्रॉब्लम का निर्वित होना अगर आपको पाया जा रहा है बच्चे के बॉडी में, तो आप इस मेडिसिन का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करें। तो फ्रेंड्स, ये अरिस्टो कंपनी के द्वारा बनाई गई है और एलेम्बिक कंपनी के द्वारा बनाई गई है। जो मेडिसिन बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और इसे बड़े बड़े डॉक्टर प्रेफर भी करते हैं। तो आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।